بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي سعيد الخدري قال قالت النساء للنبي صلى الله عليه وآله وسلم غلبنا عليك الرجال فاجعل لنا يوما من نفسك فوضعهن يوما لقيهن فيه فوضعهن وأمرهن اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الله تبارك وتعالى وحدہ لا شریک کا بے پایا فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی اللہ تبارک و تعالی کما حق ہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ کریم کا بڑا احسان ہے اس کا کرم ہے کہ اس نے اوسلو کی سرزمین پر مسلم فورم سسٹر ونگ کے زیر اہتمام اپنی نوعیت کا یہ منفرد کورس فیضان قرآن و حدیث کورس کے نام سے آپ لوگوں کو ارینج کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے اللہ تبارک و تعالی جتنی بھی سسٹرز ہمارے اس کام کے اندر محنت کے اندر شریک ہیں خالق کائنات آپ سب کی محنتوں کو ہم سب کی محنتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کورس کو حقیقتاً قرآن و حدیث کے فیضان کا کورس بنا دیں آپ کی بڑی ہمتیں ہیں میں سمجھتا ہوں کہ پورے ایک ماہ کے لیے روٹین کے ساتھ اس بات کا ارادہ کرنا قرآن مجید پڑھنے کا سننے کا اور اس کے ساتھ ساتھ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فیض لینے کا جو ارادہ آپ نے کیا ہے یقین جانیے بڑا ہی بابرکت اور بڑا ہی اعلیٰ اور بڑا ہی عظیم یہ ارادہ ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ اس کی برکات ہم سب کی زندگیوں میں ظاہر فرمائے چونکہ اس کا وقت جو ہے وہ ہم نے بہت تھوڑا رکھا ہے تقریباً آدھا گھنٹہ وہ درس حدیث پاک جو ہے وہ ہوا کرے گا اور اس میں بھی میں چاہتا ہوں کہ ایگزیکٹ ٹائم کے مطابق جو ہے وہ جتنا عرض ہو سکے وہ کروں آج کی جو پہلی گفتگو ہے اس سلسلہ میں وہ اس چیز کے ساتھ متعلق ہے کہ جس میں بعض اوقات بعض احباب کو جو ہے وہ غلط فہمی ہو جاتی ہے اور اس غلط فہمی کے نتیجہ میں ہمارے لوگ بعض اوقات دین سے دور جو ہے وہ ہٹ جاتے ہیں آپ لوگوں کا ارادہ اور کوشش اور حدیث پاک کو سننے اور سیکھنے کا جب ارادہ مجھ تک پہنچا تو تب سے یہ حدیث پاک جو ہے یہ میرے ذہن میں آ رہی تھی جو صحیح بخاری شریف کے اندر یہ حدیث پاک ہے کتاب العلم کے اندر جب آپ احادیث کے حوالے سے یہ بات سنیں
कि कभी कहा जाए किताबुल ईमान के अंदर यह हदीस पाक है, कभी कहा जाए किताबुल इल्म के अंदर हदीस पाक है, कभी कहा जाए किसी किताब के अंदर, तो सो किताब का हदीस पाक की इस्तेलाह में मतलब चैप्टर होता है। क्या मतलब होता है बोलिए? चैप्टर, बाब हम जिसको उर्दू में कहते हैं, चैप्टर कहते हैं। अहदीस की कुतब में उसको किताब कहा जाता है। देबिथीर के हेले बुका, देबिथीर ओनली बारे एन चैप्टर जो है, वन चैप्टर जो है, इसका ये मफहूम होता है किताब का, यानी किताबुल इल्म के अंदर। यह हदीस पाक के मतलब यह है कि किताबुल इल्म अलग से कोई किताब या बुक नहीं है, सही बुखारी शरीफ का एक चैप्टर है जिसको किताबुल इल्म जो है वो कहा जाता है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हो आप रिवायत फरमाते हैं, قالت النساء للنبي صلى الله عليه واله وسلم غلبنا عليك الرجال, फरमाते हैं कि एक दफ़ा ख़वातीन जो हैं, औरतें जो हैं, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुईं। हुजूर की बारगाह में कौन हाज़िर हुआ बोलिए? औरतें हाज़िर हुईं। आगे क्या अर्ज़ करती हैं? कहती हैं ग़लबना अलैक अर्रिजाल। अर्ज़ करती हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द जो हैं वो हम पर सबकत ले गए, मर्द हमसे आगे बढ़ गए, मर्द जो हैं वो गालिब हो गए। किस मामले में गालिब हो गए? कि या रसूल अल्लाह मर्द जो हैं वो हमेशा आपकी बारगाह में हाज़िर होते हैं, आपके अहकाम को सुनते हैं, आपके अहकाम पर अमल करते हैं, अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं, जिहाद के लिए रवाना होते हैं, सारे कामों में आपकी सोहबत को हासिल करने में मर्द जो हैं वो सबकत ले गए हैं। फजअल्लाना यौमन मिन नफसिक। अर्ज़ करती हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इस तरह करिए, हमारी रिक्वेस्ट ये है कि आप हमारे लिए एक दिन जो हैं वो एक ख़ास दिन आप हमारे लिए मुकर्रर फरमा दें, ताकि उस दिन सिर्फ़ ख़वातीन जो हैं वो आपकी खिदमत अक़दस में हाज़िर हों और आकर आपके अहकाम, आपके रब के अहकाम आपसे हासिल करें, और इस तरह अल्लाह के दीन की तबलीग और अल्लाह तबारक व तआला के दीन का फ़हम और उसकी समझ और उसको फश्तो करना, उसको अंडरस्टैंड करना, बराहे रास्त वो आपकी ज़ाते बाबरकात से ये फैज़ ले सकें। तो आप इस तरह करें कि फजअल्लाना यौमन मिन नफसिक, आप हमारे लिए भी एक दिन जो है वो मुकर्रर फरमा दें। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? फवादाहुन्ना यौमन। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए एक ख़ास दिन मुकर्रर करने का वादा फरमा लिया। हुजूर ने औरतों को जो है वो मायूस वापस नहीं लौटाया और उनको खाली ये नहीं कहा कि चलो मर्दों के ज़रिए आपको अहकाम मिल रहे हैं तो इतना ही आपके लिए काफ़ी है, बल्कि जब उन्होंने रिक्वेस्ट की, हुजूर की बारगाह में हाज़िर हुई, आके अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह मर्द हमारे ऊपर सबकत लेते जा रहे हैं, तो आप हमारे लिए कोई ख़ास दिन मुकर्रर फरमा दें कि हम बराहे रास्त आपसे दीन का इल्म सीखें और बराहे रास्त हम आपसे पढ़ें और बराहे रास्त अल्लाह करीम के अहकाम, कुरान मजीद की आयात, आपके फरमान हम आपसे सीखें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मायूस लौटाने की बजाय हुजूर ने उनके साथ वादा फरमा लिया एक दिन का, लकियहुन्ना फीही। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बस उस दिन सिर्फ ख़वातीन के साथ मुलाकात फरमाई। फवाज़ाहुन्ना व अमरहुन्ना, बस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन महज ख़वातीन को ख़िताब फरमाया, महज उन्हें बाज़ फरमाया, अमरहुन्ना और उन्हें दीन के अहकाम जो हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए बयान फरमाए। ये वो हदीस पाक है कुतुब अहादीस के अंदर और सही बुखारी शरीफ के अंदर यह हदीस पाक के अल्फाज जो हैं वो मैंने आपके सामने पढ़े हैं, जिससे ये बात जो है वो समझना लाजमी है कि जितने भी
दीनी तंजीमात हैं या दीनी मराकज़ हैं या दीन का खिदमत करने वाले जितने भी लोग हैं, और बिलखसूस इस दौर के अंदर इस बात की अहमियत जो है वो बड़ी ज़्यादा वाज़ेह है कि उनको किसी सूरत भी जो है अपनी माओ बहनों बेटियों को, सिस्टर्स को, ख़वातीन को किसी सूरत उन्हें इग्नोर नहीं किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि माज़ अल्लाह दीन के मराकिस भी बने, मुबल्लगीन किराम भी बैठे हों और वो लोग जो हैं ख़वातीन को, मुसलमान ख़वातीन जो हैं उनको इल्मे दीन का प्रॉपर तरीक जो है उस पर उन्हें इल्मे दीन मुहैया ना करें। सो हुजूर की सुन्नत की रोशनी में ये बात जो है ये बड़ी वाज़े है कि ख़वातीन की जितनी भी दीनी तरबियत है उसके लिए अब इसकी शरह में हर जगह पर जो शारहीन हैं, हदीस पाक की शरह करने वाले जो मुहद्दिसीन हैं, उन सब ने इस मुकाम पर लिखा है कि ख़वातीन का मर्द उलमा के पास, मर्द दीन के खादिमों के पास जाके दीन का इल्म हासिल करना जो है वो इस हदीस पाक की रोशनी में जायज़ और दुरुस्त है। वो एहतमाम जो दीन ने अहकामात इरशाद फरमाए उन अहकाम पर अमल करते हुए, माहौल दीन की तालीमात के मुताबिक रखते हुए, और ऐसा माहौल और मिलियो जो है वो रखते हुए जिससे दीन की किसी शिक पर हरफ ना आता हो, ऐसा माहौल जो दीन खुद प्रमोट करता है, यानी दीन की खिदमत दीनी तरीक पर की जाए ना कि दीन की खिदमत अपनी जहनी सलाहियत के मुताबिक की जाए। जो बातें और जो कैदें और जो क़ुयूद और जो हदूद और जो ग्रैंसर अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए मुकर्रर की हैं एक मर्द और एक औरत के होते हुए, उन ग्रैंसर को क्रॉस ना किया जाए, उस हद के अंदर रहते हुए जो है वो हर जगह पर इस चीज़ का एहतमाम जो है वो किया जाना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमान ख़वातीन जो हैं वो अल्लाह तबारक व तआला के दीन को ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो सीख सकें। हत्ता के एक हदीस पाक से मुतल्लिका जो है वो मुझे याद आ रही है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु, कौन से सहाबी, बोलिए हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपके साहबजादे थे हजरत अब्दुल्ला इबन उमर, हजरत अब्दुल्ला इबन उमर आप भी सहाबी रसूल थे, आगे उनके साहबजादे थे जिनका नाम गालबन बिलाल था, उनसे एक दफ़ा हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर जो हैं उन्होंने हदीस पाक जो है वो बयान फरमाई, उनके सामने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि ला तमनाउ इमा अल्लाह मसाजिद अल्लाह, फरमाया कि हुजूर ने फरमाया है कि अल्लाह की बंदियों को, अल्लाह की बंदियों को यानी मुसलमान औरतों को मसाजिद में जाने से मना ना करो, अल्लाह की बंदियों को मसाजिद में जाने से मना ना करो। जब ऐसा फरमाया तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर का जो बेटा था उसने आगे जोश में आकर और गलती के साथ, इसमें ऐसा भी पॉसिबल है कि वो जो हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर के बेटे थे उनकी एज कम हो सकती है या कोई और सबब हो सकता है या बात का दुरुस्त तौर पर ना समझना हो सकता है, लेकिन उन्होंने जल्दी में यह कह दिया नहीं हम तो अपनी औरतों को रोकेंगे, हम तो अपनी औरतों को मसाजिद नहीं जाने देंगे। जब इतना कहा तो हदीस पाक सही मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर ने उसके सीने पे थप्पड़ मारा जोर के साथ, आपने फरमाया इतने बेवकूफ़ हो कि मैं तुम्हें हुजूर का फरमान सुनाता हूँ तू आगे से अपनी मर्जी की बात करता है, क्या फरमाया कि मैं तुम्हें क्या सुना रहा हूँ, हुजूर का फरमान, और जब हुजूर का फरमान किसी जगह पर आ जाए तो उसके बाद मुसलमान की अपनी मर्जी वहाँ पर ख़त्म हो जाती है, उसके बाद अपनी मर्जी का और अपनी बात करने का और अपनी इनके जाहिर करने का कोई भी मौका मौजूद नहीं रहता। फरमाया कितने बेवकूफ़ हो कि मैं तुम्हें रसूलुल्लाह का फरमान सुनाता हूँ और तू आगे से कहता है नहीं हम अपनी मर्जी करेंगे, जब हुजूर ने फरमा दिया है कि ला तमनाउ इमा अल्लाह मसाजिद अल्लाह,
कि अल्लाह की बंदियों को अल्लाह के घरों में जाने से ना रोका करो, तो तुम कौन होते हो अल्लाह की बंदियों को रोकने वाले। इसलिए जितने भी मुसलमान मराकज हैं उनके अंदर मुसलमान ख्वातीन को, मुसलमान बहनों को जो है वो वहाँ पर जाना भी चाहिए, और ख़ास तौर पर इस दौर में, ख़ास तौर पर जब एक दीन से दूरी का दौर जो है वो माज़ल्ला हमारा शुरू हो चुका है। हम मुसलमान भी हैं, हमारे नाम भी मुसलमानों की तरह हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम वरासतन मुसलमान हैं, मगर बहुत सारे उमूर में दीनी इल्म ना होने के बायस जो है वो हम दीन से मुसलमान होने के बावजूद दूर हो जाते हैं। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगे इंशाअल्लाह ताला जितना भी अल्लाह करीम को मंजूर हुआ जो हम अर्ज करेंगे, उसकी कोशिश के अंदर एक हदीस पाक जो है वो मैं अर्ज करके तो बस बात को ख़त्म करता हूँ कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को सीखना और बिलखुसूस हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को हासिल करना, ये सहाबा इकराम के लिए कितनी अहमियत का हामिल था इसका अंदाज़ा आपको बुखारी शरीफ की इस रवायत से यकीनन हो जाएगा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप रवायत फरमाते हैं, वराहला जाबिर इब्न अब्दुल्लाह मसीरा शहर इला अब्दुल्लाह इब्न उनैस फी हदीस वाहिद। इमाम बुखारी अलैह रहमत रवायत फरमाते हैं कि हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह बोलिए रदी अल्लाह ताला अन्हो, जब हुजूर के सहाबा का नाम आए तो रदी अल्लाह ताला अन्हो बोलते हैं, सहाबियात का है तो रदी अल्लाह ताला अन्हा बोलते हैं। हुजूर के सहाबी थे हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रदी अल्लाह ताला अन्हुमा। हज़रत जाबिर इमाम बुखारी फरमाते हैं कि एक हदीस पाक हासिल करने के लिए कितनी अहादीस बोलिए, सिर्फ एक बारे इन फरमाया कि एक हदीस पाक हासिल करने के लिए हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह ने एक महीने का सफ़र इख्तियार फरमाया। कितनी अहादीस पाक हासिल करनी थी बोलिए, एक। सफ़र कितना लंबा किया, एक महीने का सफ़र इख्तियार किया। आपको पता चला कि किसी दूसरे शहर में मिस्र या शाम के अंदर, आप मदनी सहाबा में से थे, अंसार सहाबा में से थे जो कि मदीना मुनव्वरा में रहते थे, और हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हो उन सहाबा में से हैं, याद रखिए उन सहाबा में से जो कि अभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत नहीं थी फरमाई, तो मक्का मुअज्जमा आकर छुप कर जब लोग हुजूर की बैत किया करते थे उन सहाबा में से हैं जिन्होंने मक्का मुअज्जमा आकर हिजरत से भी पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते हक प्रस्त पर इस्लाम की बैत की थी। और हज़रत जाबिर ख़ुद कहते हैं, मैं ये अहमियत आप गर्ज करने लगा हूँ, आप ख़ुद फरमाते हैं कि मदीने मुनव्वरा आने के बाद हुजूर 21 गजवात के लिए निकले। गजवा समझती हैं आप लोग, हाँ या ना मैं बताएं तो फिर मैं बताऊँ, गजवा समझती हैं यानी ऐसा सफ़र जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादे जंग से फरमाया और मदीना मुनव्वरा से बाहर निकले जिहाद और किताल की खातिर। आप फरमाते हैं कि 21 मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गजवात के लिए तशरीफ़ लेकर गए और उन 21 में से 19 गजवात में मैं हुजूर के साथ शामिल था, यानी इतनी कुर्बत जिनको मुयस्सर थी हुजूर की, इतनी सोहबत मुयस्सर थी, जो दिन रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में बैठा करते थे, जो दिन रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ करते थे और गजवात से लेकर घर आने तक हमेशा हुजूर की सोहबत में रहते हैं, वो जो सारी उम्र ज़ाहरी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्र मुबारक थी, जो सारी उम्र हुजूर के साथ रहे, जो आज का पॉइंट ऑफ व्यू है आप ज़रा उसको सामने रख लीजिए, जो सारी उम्र साथ रहे, अगर बिलफर्ज अगर वो कहते हैं यार मुझे तो 99% मुझे दीन का इल्म है, मैंने बराह रास्त हुजूर से सीखा है, चलो एक हदीस पाक की नई खबर तो फिर क्या हुआ, जिसे कि आज हम
ढीले डाले से मुसलमान रह गए ना, ढीले डाले से मुसलमान, वो लेजी और बड़े लात किस्म के मुसलमान, सारी तकलीफें उठा लेनी हैं, कितनी बदबख्ती का दौर है, सारी तकलीफें उठा लेनी है दुनिया की खातिर, हर तकलीफ हम उठाते हैं दुनिया की खातिर, और दीन की खातिर एक आध मर्तबा भी तकलीफ हमारी जिंदगी में नहीं आई कभी भी, और अगर कभी आ जाए बल्ला हम में से कम लोग हैं जो दीन को थाम लेंगे और उस तकलीफ को भूल जाएंगे, हम दीन को छोड़ने वाले लोग हैं, मेन गंग, हम दीन का दामन माजल्ला छोड़ देते हैं उसी वक्त। आप जरा गौर कीजिए, अब इस दौर के अंदर सफर करना आसान है या 1400 साल पहले आसान था, बोलिए सफर करना अब आसान है या पहले आसान था? अब आसान है। अब अगर मुझे या आपको, हमें से किसी बंदे को पता चले कि यार हम यहां पर नॉर्वे में बैठे हैं और यहां से ऑस्ट्रेलिया में एक बंदा है जो हुजूर का एक फरमान पढ़ के सुनाता है, तो एक फरमान है हुजूर का उसके पास जो और किसी के पास नहीं, और वो ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, हम नॉर्वे में रहते हैं, तो कितने लोग हैं हम मुसलमान जिनकी जिंदगियों में ऐसा इनकलाब बपा हो चुका हो कि एक महीने का भी नहीं, अब तो 24 घंटों से जायद का सफर हुए जमीन पर नहीं है। कितने मुसलमान ऐसे हैं जो उठ के बिलेत लेके हवाई जहाज का आराम दे सफर दरमियान में खाने खा के तो जा पहुंचेंगे कि चलो हुजूर की हदीस सुनने के लिए जाते हैं, है कोई परसेंटेज हम में? नहीं है। हम दुनिया की खातर सारे काम करने वाले लोग हैं माशाल्लाह, मगर दीन क्या है ये सहाबे कराम के अमल से सीखें। सहाबी भी वो जो एक आध मरतबा नहीं हुजूर की हयात तैयबा में हाजिर हुआ, सहाबी वो है जो हिजरत से पहले से हुजूर की बारगाह में मौजूद है और 11-12 साल हुजूर के दामने करम में रहा है। उनको पता चला कि शाम के अंदर एक और सहाबी हैं जिनके पास हुजूर का एक फरमान है, कितनी हदीसें उसके पास हुजूर की, सिर्फ एक। हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे जब पता चला तो मैंने उस सफर के लिए एक ऊंट खरीद लिया। सफर के लिए क्या किया? ऊंट खरीद लिया, यानी सिर्फ हदीस पाक का सफर, यूं समझे अपने दौर की जुबान में हदीस पाक सीखने की नीयत के साथ एक मर्सिडीज खरीद ली, इस पर बैठ कर जाऊंगा, वैसे मैं जा नहीं सकता। अब उस सफर की तकलीफ का अंदाजा करें, उसमें दिन भी है रात भी है, अरब की गर्मी भी है और सहरा और पहाड़ों और पत्थरों का सफर भी है, और आप फरमाते हैं कि एक महीना जो है वो मुझे लगा और मैं मदीने तैयबा से शाम या मिस्र गया और वहाँ पर जाकर दूसरे सहाबी थे, उनका नाम था हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उनेस रदी अल्लाह ताला अन्हो, उनके पास हुजूर का एक फरमान था। अब आप ये जो इंशाल्लाह ताला पूरा महीना आएंगी, आपको इंशाल्लाह ये बात याद रहेगी कि हुजूर का फरमान हासिल करने के लिए कितनी मोहब्बत के साथ जाते हैं, जो ईमान का तकाजा है जहाँ से हुजूर का फरमान मिले, कितनी मोहब्बत और अकीदत के साथ वहाँ पे जाना चाहिए। आप फरमाते हैं जब मैं हज़रत अब्दुल्ला इब्न उनेस रदी अल्लाह ताला अन्हो उनके दरवाज़े पर पहुँचा तो उन्होंने, उनका दरबान जो है, खादम जो है उनका, वो दरवाज़े पर था। मैंने कहा जाओ जाके हज़रत अब्दुल्ला को ख़बर दो कि जाबिर जो है मदीने से हुजूर का एक फरमान सुनने के लिए आपकी बारगाह में हाजिर हुआ है। फरमाते मैं एक महीने का सफ़र करके उनके पास पहुंचा और एक महीने के सफ़र की मुशक्क़त के बाद मैंने उनसे हुजूर की एक हदीस को हासिल किया। अब हमारे अंदर जो है वो सारी कमज़ोरियां हैं, मगर ये जो कमज़ोरियां हमारे अंदर आ गई है कि दीन सीखने के लिए सफ़र इख्तियार ना करना, दीन सीखने के लिए मेहनत ना करना और दीन सीखने के लिए वक्त ना निकालना, या दीन के ऊपर अपना सरमाया कम खर्च करना, दीगर फजूलियात के ऊपर, आरायशों के ऊपर पैसा ज़्यादा खर्च करना, ये जो हमारे अंदर कमज़ोरियाँ आ गई हैं, सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन इन सारी कमज़ोरियों से बिलउमूम पाक थे। वो हमेशा पहली तरजीह अल्लाह और उसके रसूल के दीन को दिया करते हैं। और वो फरमान क्या था मैं वो भी बरकत के लिए अर्ज कर देता हूँ। आप फरमाते हैं मैं
हज़रत अब्दुल्ला इब्न उनीस रदी अल्लाह ताला अन्हों के पास पहुँचा तो मैंने उनसे अर्ज़ की, क्या मुझे हुजूर का वो फरमान सुना दें जो आपके पास है। फरमाते हैं बस दो चार जुमले थे, आप अंदाज़ा फरमा लें। फरमाते हैं हज़रत अब्दुल्ला ने मुझे कहा कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला बंदों को जमा करेगा, फिर जमा करके सारे बंदों को उनको एक ऐसी आवाज़ के साथ पुकारेगा, निदा करेगा कि जिसको दूर वाला भी वैसे ही सुनेगा जैसे कि नज़दीक वाला सुनेगा। ये हुजूर का फरमान था। फरमाते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला ने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ुद ये सुना है कि आपने फरमाया कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला सारी मखलूकात को जमा करेगा। आप गौर कीजिए ना कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक जितने लोग इस रूए ज़मीन पर पैदा हुए और मर गए सबको जमा फरमा लिया जाएगा। और फरमाते हैं कि अल्लाह करीम, हुज़ूर ने फरमाया अल्लाह करीम ऐसी आवाज़ के साथ मखलूक को पुकारेगा कि जो करीब वाला सुन रहा होगा आखिर पे खड़ा हुआ मैदान माशर में शख्स वो भी उस आवाज़ को वैसे ही सुन रहा होगा। और आवाज़ क्या होगी, अल्लाह करीम इरशाद फरमाएगा मैं बादशाह हूँ, मैं बादशाह हूँ और मैं दियान यानी जजा देने वाला हूँ, हकीकी बादशाही मेरी है। जिसको कुरान मजीद में भी इरशाद फरमाया गया, फरमाया लिमानिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, कि अल्लाह करीम क़यामत वाले दिन लोगों को जमा फरमा के आवाज़ देगा कौन है आज जो कहे कि मैं बादशाह हूँ, कहाँ हैं दुनिया के जालिम बादशाह जो अल्लाह की मखलूक पर जुल्म करने वाले थे। अल्लाह पूछेगा आज बताओ किसकी बादशाही है, जब खुदा पूछेगा तो मखलूक बोल न सकेगी, सारी मखलूक खामोश रहेगी, फिर वो खुद ही अपनी आवाज़ करम से बोलेगा, खुद ही फरमाएगा लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, सारी बादशाही उसी एक की है, सारी बादशाही उसी एक की। ये हदीस पाक के चंद जुमले में अर्ज करने लगा हूं, चंद जुमले ये हदीस पाक के हासिल करने के लिए हज़रत जाबर इब्न अब्दुल्ला ने एक महीने का ऊँट पर बैठ के सफ़र इख्तियार फरमाया। इसलिए हम जितने भी मुसलमान हैं हमें इस बात को हमेशा जहन में रखना चाहिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का जो फैज़ मिले तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ से भी मिले, मगर ये चीज़ याद रखनी चाहिए, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया जिन्होंने सही मुस्लिम की किताब मुरत्तब फरमाई, उन्होंने फरमाया कि हमेशा दीन लेते वक्त ये देखो कि दीन किससे सीख रहे हो। ये बड़ी ज़रूरी बात है और ख़ास तौर पर इस दौर में जब लोग धोखे और मुनाफ़कत से अपने अपने मसलकों और ग्रोहों का प्रचार करने के लिए मुख्तलिफ लिबादे ओढ़े हुए हैं और हम जो आम लोग हैं हमें तो खबर भी नहीं होती कि इस लिबादे के अंदर छुपा कौन है। इसलिए दीन लेते वक्त ये ज़रूर देखो कि दीन किससे ले रहे हो, ये नहीं कि जो भी बंदा सामने हो, जो भी वेबसाइट सामने आ जाए, जो भी टीवी चैनल सामने आ जाए, सब कोई लगा के सुनना शुरू कर दो। नहीं, दीन जब सीखो तो पहले ये देखो कि वो सिखाने वाला किस तरह का है, अगर उसका अकीदा दुरुस्त है तो यकीनन आपका भी दुरुस्त रहेगा, अगर वो खुद ही लाइन से उतरा हुआ है तो वो यकीनन आपको भी लाइन से उतार देगा। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान जहाँ भी साहब हक से मिले उसको लेने के लिए ज़रूर पहुँचे। अल्लाह करीम हम सब का खात्मा बिल ईमान फरमाए और आप सबको, हम सबको बरकतें नसीब फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।